अगर आप मैकेनिकल कीबोर्ड लेने का सोच रहे हैं और आपको उसके अंदर आरजीबी लाइट्स भी चाहिए और आपका बजट भी काफी कम है, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो के अंदर आज हम बात करेंगे जेब्रोनिक्स मैक्स प्रो एंड मैक्स प्लस के बारे में। मेरा नाम है अंकित और आप देख रहे हैं गैजेट कैप्सूल। जो मैक्स प्रो है वो 3500 के आसपास आपको मार्केट में मिलेगा और जो मैक्स प्लस है वो 2500 के आसपास आपको मिल जाएगा। अगर आप गेमिंग करते हैं या टाइपिंग करते हैं तो आपको पता ही होगा मैकेनिकल कीबोर्ड कितने सही रहते हैं। मैकेनिकल कीबोर्ड्स के अंदर और मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स के अंदर जो डिफरेंस है वो ये है कि हाई एंड मैकेनिकल कीबोर्ड्स के अंदर आपको एन की रोल ओवर मिलता है, जिसकी वजह से आप एक साथ काफ़ी सारी कीज प्रेस करते हैं तो इंडिविजुअली डिटेक्ट होकर की रजिस्टर होती है। बट मेम्ब्रेन के अंदर आप काफ़ी सारी कीज एक साथ प्रेस करेंगे तो वो रजिस्टर नहीं होती है। और दोनों ही कीबोर्ड्स के अंदर आपको एन की रोल ओवर मिल जाएगा। दोनों ही कीबोर्ड्स के अंदर 4 मिलीमीटर का की ट्रेवल है और जो एक्चुएशन पॉइंट है वो है 2 मिलीमीटर। एक्चुएशन पॉइंट का मतलब ये है कि की कहाँ पर रजिस्टर हो रही है। मतलब अगर आपका इसके अंदर 4 मिलीमीटर की ट्रेवल है, मतलब आधा प्रेस करते ही ये की रजिस्टर हो जाती है। जबकि मेम्ब्रेन कीबोर्ड के अंदर आपको पूरा प्रेस करना पड़ता है जब तक उसकी रबर ग्रिप पे वो टच ना हो जाए। इन दोनों कीबोर्ड के अफोर्डेबल होने के बावजूद आपको दोनों के अंदर एन की रोल ओवर मिल जाएगा। पहले जानते हैं मैक्स प्रो के अंदर आपको क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। ये एक फुल साइज कीबोर्ड है जिसके अंदर 104 कीज होती हैं। इसके अंदर आपको 12 इंटीग्रेटेड मल्टीमीडिया कीज मिल जाएंगी। साथ ही इसके अंदर ब्रेडेड केबल आपको मिलती है जो क्वालिटी में काफ़ी अच्छी है। हाई क्वालिटी यूएसबी कनेक्टर मिलता है जो कि गोल्ड प्लेटेड है। आरजीबी एलईडीज मिल जाती हैं, 19 एलईडी मोड्स मिल जाते हैं। इसके अंदर आपको डिफरेंट ब्राइटनेस सेट करने के लिए भी ऑप्शन मिल जाएगा। 5 तरह से आप इसकी ब्राइटनेस सेट कर सकते हैं और एक है उसके अंदर आप इसको कंप्लीटली ऑफ कर सकते हैं। स्पीड को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। फंक्शन के साथ में इन कीज को प्रेस करने पे आप डिफरेंट लाइट मोड्स के अंदर टॉगल कर सकते हैं और एक प्रोग्रामेबल है, उसको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। इसका वेट 1.4 kg है जो काफ़ी हैवी है, बट काफ़ी स्टर्डी आपको इसके अंदर बिल्ड क्वालिटी मिल जाएगी। अगर आप मैकेनिकल कीबोर्ड्स के बारे में जानते हैं तो आपको पता होगा उसके अंदर डिफरेंट स्विचेस आते हैं। इसके अंदर आप देखेंगे तो आपको ब्लू स्विच देखने को मिलेगा, बट ये चेरी एमएक्स ब्लू स्विच नहीं है। इसके अंदर आउटोमेटिक स्विचेस आपको मिलते हैं और आउटोमेटिक स्विचेस होने की वजह से ये काफ़ी अफोर्डेबल है, क्योंकि जो चेरी एमएक्स ब्लू स्विचेस आते हैं वो 3-4 टाइम्स ज़्यादा प्राइसियर होते हैं। बट जो इसके अंदर स्विचेस आते हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। इनका जो लाइफ स्पैन है वो 50 मिलियन स्ट्रोक्स है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें, जब आप इसको बॉक्स से ही निकालते हैं तो आपको इसको वेट देखकर पता लग जाएगा कि कितनी इसकी अच्छी क्वालिटी है। कीबोर्ड के ऊपर और नीचे की तरफ हार्ड प्लास्टिक यूज हुआ है, बट इसके अंदर हैवी मेटल बेस है जिसकी वजह से ये काफ़ी सॉलिड लगता है। नीचे की तरफ आप देखेंगे तो आपको रबर ग्रिप मिलती है, तो आप टेबल वगैरह पे आप अगर रखेंगे तो ये इजीली इधर उधर नहीं होगी अगर आप गेमिंग भी करते हैं तो। और इसके अंदर आपको डबल इंजेक्शन की कैप्स मिलती है और कोई की कैप भी इसके अंदर यूज करना चाहते हैं तो आप इजीली कर पाएंगे। कीज की बात करें तो आपको काफी टेक्टाइल फीडबैक मिलता है और कीज का जो साउंड है वो भी सुनने में काफी अच्छा लगता है। ओवरऑल कीबोर्ड देखने में भी काफी सही लगता है, काफी कॉम्पैक्ट डिजाइन है इसकी। बट इसके अंदर आपको जो थोड़ी सी प्रॉब्लम लग सकती है वो ये है कि इसके अंदर आपको रिस्ट रेस्ट नहीं मिलता है। अब देखते हैं मैक्स प्लस के अंदर आपको क्या क्या मिलता है। ये भी फुल साइज मैकेनिकल कीबोर्ड है मैक्स प्रो की तरह ही। 104 कीज इसके अंदर भी आपको मिल जाएगी, एन की रोल ओवर में मिल जाएगा, मल्टी कलर एलईडी मोड्स मिल जाएंगे जिसके अंदर 9 प्री प्रोग्राम्ड है और 1 प्रोग्रामेबल मोड है। ब्राइटनेस उसी कीबोर्ड की तरह ही इसके अंदर भी आप 5 तरह से सेट कर सकते हैं और एक से ऑफ कर सकते हैं। 6 एलईडी स्पीड मोड्स इसके अंदर आपको मिलते हैं। 11 इंटीग्रेटेड मल्टीमीडिया कीज इसके अंदर मिलती है। वेट उससे थोड़ा सा इसका कम है, ये 1.25 kg का है।
सेम आपको इसके अंदर भी ब्रेडेड केबल मिल जाएगी और जो इसका USB कनेक्टर है वो गोल्ड प्लेटेड ही है, उसी कीबोर्ड की तरह ही। नीचे की तरफ आपको रबर ग्रिप मिल जाएगी। दोनों ही कीबोर्ड के अंदर आपको रिट्रैक्टेबल स्टैंड मिल जाता है। दोनों ही कीबोर्ड के अंदर आपको विंडोज की डिसेबल और इनेबल करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर आप गेम खेलते हैं तो आप उसको डिसेबल कर सकते हैं ताकि आप गलती से उसको प्रेस ना कर पाएं। मुझे इसमें एक चीज अच्छी नहीं लगी है, वो ये है कि इसके फ़ॉन्ट्स थोड़े अच्छे हो सकते थे। दोनों ही कीबोर्ड्स के अंदर आपको 1.8 मीटर की केबल मिलेगी। तो आपको इन दोनों में से कौन सा कीबोर्ड लेना चाहिए? 1000 रुपए एक्स्ट्रा देने पर आपको 5 टाइम्स ज़्यादा की लाइफ स्पैन मिल रहा है, आपको ज़्यादा अच्छी बिल्ड क्वालिटी मिल रही है, ज़्यादा कॉम्पैक्ट मिल रहा है और इसके अंदर आपको एक्स्ट्रा LED मोड्स भी मिल जाते हैं बहुत सारे। पर प्लस के अंदर एक जो डाउन साइड है वो ये है कि हर रो के अंदर फिक्स कलर्स है, आप उनको चेंज नहीं कर सकते हैं। अगर आपको एक कीबोर्ड खरीदना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर स्मार्ट टेक्नो का लिंक डाल दिया है, आप वहां से परचेज कर सकते हैं। रिसेंटली हमने 100 सब्सक्राइबर कंप्लीट किए हैं, आगे भी ऐसा सपोर्ट बनाए रखिएगा। हम आपके लिए ऐसे ही टेक वीडियोस लेकर आते रहेंगे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।